नमस्कार दोस्तों, मैं मनीष आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल में। और इस वीडियो में दोस्तों हम लोग, यार आप ही बताओ, कोई टॉपिक मिल नहीं रहा है। मनीष मान लीजिए आपका पार्सल आ गया। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इस पार्सल में क्या है और अनबॉक्सिंग करते हैं इस पार्सल को। तो स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो चलिए चलो। अब तेरा क्या होगा कालिया, इसे मैं खाऊंगा या। चलिए दोस्तों, देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। फटाफट मैं इसे खोल लेता हूँ। और किधर है, चलिए ये रहा बिल, जो कि नहीं आपको दिखाऊंगा प्राइवेसी के लिए। ये इधर रखते हैं, इसे साइड रखते हैं और देखते हैं दोस्तों। तो गाइस देखिए ये क्या है, ये एक माइक है जो कि है मोनो की तरफ से। तो चलिए इस डिब्बे को खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है। इसके अंदर से ओपन किया तो ये एक अच्छा ऐसा बिल्ड क्वालिटी इसकी अच्छी है दोस्तों, ये बैट का। और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है दिया हुआ। इसके अंदर आपको ये क्लिप दिया हुआ है जो कि आप कॉलर में लगा सकते हो माइक को। और ये आपका रहा माइक, देख सकते हैं अच्छे से, ओके। और ये है आपका TRX to TRX कन्वर्टर, जो कि आप कर सकते हो अगर आपके डेस्कटॉप, PC, लैपटॉप में अगर आपका पास माइक का जैक है तो आप इस जैक को लगा के आप उसमें रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसका देखते हैं माइक टेस्टिंग। उसके बाद आपको बताते हैं ये माइक का आवाज़ जो कैसा है, साउंड कैसा है, नॉइज कैंसिलेशन करता है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, ये जो आवाज़ आप सुन रहे हो ये डायरेक्टली स्मार्टफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। और चलिए आप देखते हैं मोनो के माइक से कैसा आवाज़ आता है। ओके दोस्तों, अभी जो मेरी आवाज़ सुन रहे हो ये डायरेक्ट रिकॉर्ड हो रही है मोनो की माइक से। जैसा कि आप देख रहे हो ये कॉलर में मैं फिक्स किया हूँ, ओके। और जो पहले आवाज़ थी वो डायरेक्ट स्मार्टफोन से थे। दोनों का माइक का कंपैरिजन आप देख लिए, क्या डायरेक्ट स्मार्टफोन से कैसा आवाज़ आ रहा है अभी और ये माइक से कैसा आवाज़ आ रहा है, ओके। उसके बाद आप खुद डिसाइड करो दोनों में से कौन बेटर है, ओके। दोस्तों, आप दोनों के माइक का आवाज़ आप सुन लिए होगे, स्मार्टफोन का भी और मोनो के भी माइक का। तो ये डिसाइड आप करो कि आपको कौन सा माइक अच्छा लगा। अगर आपको मोनो का माइक अच्छा लगा तो आप बाय कर सकते हो। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप जाके बाय कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।